हम जब भी पूछते हैं इंटेल और राइजन में बेस्ट कौन सा है तो भर भर के कमेंट आता है राइजन बेस्ट है, राइजन बेस्ट है, राइजन बेस्ट। अरे भैया इंटेल भी एक नंबर प्रोसेसर बनाता है, लेकिन अभी तो यूज पे डिपेंड करता है भैया। मल्टीटास्किंग करना है तो इंटेल लो। देखो इसका कॉन्फ़िगरेशन है i5 का 12 जनरेशन प्रोसेसर, 8 GB का रैम, 1000 GB का SSD, H610 मदरबोर्ड, ये SMP और एक कैबिनेट। और ये पीसी बिल्ड हुआ बेसिक यूज के लिए, पढ़ाई लिखाई और आलतू फालतू। बाकी तो इसका कॉन्फ़िगरेशन एक नंबर है, कुछ भी यूज कर सकते हो। थोड़ा बहुत गेमिंग भी हो जाएगा और ग्राफिक्स कार्ड ऐड किए तब तो मजे मजे। और RGB लाइट के चलते पीसी भी साफ सुथरा दिखता है। खैर ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लग गया तो ठोक देना लाइक। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।